महल को त्याग करके दरदर भटकी, तो दूसरी तरफ अपने स्वाभिमान को पाने के लिए राणा प्रताप, महाराणा प्रताप बन भटकी। तो आज इस त्याग, भक्ति, बलिदान और पराक्रम की वीर भूमि को मैं बारंबार प्रणाम करता हूँ। और देखो, जो भी हिंदुस्तान में रहता है उसको तो अपनी मातृभूमि से प्रेम होना ही चाहिए, क्योंकि मैं मानता हूं, मैं कहता हूं कि जो व्यक्ति अपनी मातृभूमि का सगा नहीं हो सकता वो फिर किसी का भी सगा नहीं हो सकता। जो भरा नहीं है भावों से, बहती जिसमें रसधार नहीं, हृदय नहीं वो पत्थर है जिसे जन्मभूमि से प्यार नहीं, भारत भूमि से प्यार नहीं, मातृभूमि से प्यार नहीं। आज सर्वप्रथम मैं आप सभी लोगों को गुड़ी पड़वा के इस पावन पर्व पर नव वर्ष की, नव संवत्सर की आप सभी लोगों को ढेर सारी हार्दिक शुभकामनाएं देना चाहता हूं। और साथ ही साथ में मैं आप लोगों को कुछ देर के लिए ले जाना चाहूंगा श्रीमद् भागवत जी के 8वें स्कंद में, जहां पर नववर्ष के विषय में, कालगणना के विषय में निरूपण किया गया है। देखिए, पहले तो इसमें वर्ष के विषय में जैसे ऋतुओं से, अयनों से मिलकर के वर्ष बनता है। फिर उसके बाद कलयुग की उम्र बताई गई है 4,32,000। जरा गौर कीजिएगा, आज नववर्ष है तो हमको अपनी हिंदू कालगणना के विषय में ही जानकारी होना ही चाहिए। आइए कुछ उस विषय में भी चर्चा करते हैं। कलयुग की उम्र बताई गई है 4,32,000 वर्ष। कलयुग से ठीक दुगनी आयु है द्वापर युग की, 8,64,000 वर्ष। कलयुग से ठीक 3 गुनी आयु है त्रेता युग की, और 4 गुनी आयु है सतयुग की। यदि इन चारों युगों की आयु को टोटल कर ली जाए, जोड़ ली जाए, तो कुल संख्या होती है 43,20,000 वर्ष। हम मानवों के जब 43,20,000 वर्ष पूरे हो जाते हैं तब चारों युगों का एक चक्कर लगता है, और इसलिए चारों युगों के एक चक्कर को चतुर्युगी कहते हैं। और जब ये जो चारों युग हैं, जब ये 1,000 बार बीत जाते हैं, मानिए जब 1,000 चतुर्युगी पूरे हो जाते हैं, तब जाकर के ब्रह्मा जी का एक दिन होता है। और उतनी बड़ी एक दिन के हिसाब से ब्रह्मा जी की 100 साल की आयु है। फिर आयु बदलते ही, पूर्ण होते ही ब्रह्मा भी बदलते हैं। और ब्रह्मा जी के एक दिन में 14 मनवंतर होते हैं। मनवंतर, प्रत्येक मनवंतर 72 चतुर्युगी का होता है। देखिए, जब हमारा नंबर आता है आज के दिन प्रतिवर्ष, तो साथ में पंचांग भी आती है। पंचांग में ये सारा विवरण विस्तार से दिया होता है कि सृष्टि के शुभारंभ को कितने समय बीत रहे और कितने समय कलयुग और चलने वाला है। ये सारी गणना उसमें गणित की हुई ज्योतिषी लोग सब लिखते हैं। लेकिन दुर्भाग्य की बात और दुख की बात यहां प्रकट हो जाती है, यहां खड़ी हो जाती है, जब हम लोग अपने नववर्ष को ही भूल जाते हैं। क्या मानते हैं प्राय लोग? बस ये आई 1 जनवरी को ही मानना, पर वस्तुतः हमारा नववर्ष कब आता है? चैत्र शुक्ल प्रतिपदा। हमारी चैत्र की शुक्ल प्रतिपदा के दिन जो नवरात्रियां प्रारंभ होती हैं, आज ही के दिन जो गुड़ी पड़वा का पर्व आता है, वही हमारा वास्तविक नववर्ष होता है। जब आप देखोगे अंग्रेजों की नववर्ष में सारी प्रकृति सोई रहती है, लेकिन जब आप हमारे नववर्ष पर ध्यान दोगे तो आपको सब तरफ नया नया दिखेगा। कैसे? जैसे ही नववर्ष आता है, नवरात्रि आती है हमारी, तो हमारा जो मौसम है वो भी बदल जाता है। कौन सा मौसम आ जाता है? बसंत ऋतु आ जाती है। फिर इसके बाद में आप यदि गौर करोगे तो किसानों के यहाँ पर नई फसल आने लग जाती है। वो नई फसल के माध्यम से नया साल मनाते हैं। फिर आप ध्यान दो तो हमारी माताएं सुबह सुबह जल लोटा भर करके, आरती की थाली सजा करके, पूजा की थाली सजा करके और मैया रानी की पूजा करती जाती दिखाई देती है। वो नए वर्ष में दुर्गा मैया की उपासना के साथ में अपना नव वर्ष मनाती है। और यदि आप पूरी प्रकृति पर ध्यान दोगे तो पुराने पत्ते झड़ने लगेंगे और नूतन पल्लव सारी प्रकृति धारण करती है। सारा संसार, सारी प्रकृति हमारा नव वर्ष मनाती है। अब देखो,
किसानों के आने फसल 90%, देवी मां की उपासना 90%, बसंत ऋतु का आना 90%, नए पत्तों का पेड़ों में आना 90%, राम जी का राज तिलक भी 90%, राम जी का प्रागट्य भी 90%, और तो और ब्रह्मा जी के द्वारा इस सृष्टि की रचना भी 90%, विक्रमादित्य राजा के द्वारा आक्रमणकारी शकों को पूर्ण रूप से पराजित कर देने के बाद, देश से निष्कासित करने के बाद में, तभी से उनके द्वारा भी विक्रम संवत का प्रारंभ होता है, और इस प्रति प्रजा के दिन से ही हमारे सारे संवत्सर और काल गणना वर्ष प्रारंभ होते हैं। साथ ही आप यदि जान दो तो आज ही सिखों के द्वितीय गुरु अंगद देव जी का भी आज प्रागट्य हुआ है, आज प्रादुर्भाव हुआ है। उसके अलावा हमारे संत फूलीलाल जी का भी आज ही प्रागट्य है, और ऐसे अनेक अनेक उपलब्धियां आज के दिन हमको प्राप्त हुई हैं। लेकिन दुर्भाग्य और दुख की बात ये पहुंच जाती है कि हम लोग अपने नए वर्ष को ही भूल जाते हैं, जो कि हमको कदापि नहीं भूलना चाहिए। देखिए, जैसा कि हम आप सभी लोग जानते हैं, हम सभी लोगों का परम सौभाग्य है कि हमको भारत जैसी पावन भूमि मिली, और हमारे सनातन हिंदू शास्त्रों में स्पष्ट लिखा हुआ है, दुर्लभे भारतवर्षे जन्म तस्मा मनुष्यता मानुषे दुर्लभे चापी स्व स्व धर्म प्रवर्तता, यानी कि भारत भूमि में जन्म मिलना ही बड़ा दुर्लभ है। दूसरा हमारा सौभाग्य, उससे भी बड़ा सौभाग्य इस बात में है कि हम लोगों को मानव शरीर प्राप्त हुआ, और तीसरा सौभाग्य हमारा इस बात में है कि हम लोगों को सनातन हिंदू धर्म में जन्म मिला है। सबसे पहले सौभाग्य पर यदि आते हैं तो अनेक अनेक शास्त्रों ने इस भारत भूमि की महिमा को गाया है, और ये वो भूमि है जब भगवान के चरणों से निकलती हुई पवित्र पावन गंगा बहती है, और वह देश तो धन्य है जहां गंगा बहती है, गंगा बहती है। देवता स्वर्ग में भी बैठ करके इसी की महिमा गाते हैं। क्या कहते हैं? गायन्ति देवा किल गीत गानी धन्यास्तुते भारत भूमि भागे स्वर्गापवर्गस्य चाहे तु भूते भवन्ति भूया पुरुषा सुरत्वा, यानी जिन लोगों को इस भारत भूमि में जन्म मिला है वे परम सौभाग्यशाली। देवता बैठ करके महिमा गाते हैं, तो इसलिए कहा गया ये भारत भूमि धन्य है जहां आज भी पतिव्रता नारियां पाई जाती हैं, जहां आज भी गंगा मैया पाई जाती हैं, जहां दिल में सफाई रहती है और ओठों में सच्चाई रहती है। हम उस देश के वासी हैं, हम उस देश के वासी हैं जिस देश में गंगा बहती है, जहां डाल डाल पर सोने की चिड़ी या करती है बसेरा, वो भारत देश है मेरा, वो भारत देश है मेरा, जहां सत्य अहिंसा और धर्म का पग पग लगता डेरा, वो भारत देश है मेरा, वो भारत देश है मेरा। तो हमारा ये पहला सौभाग्य भारत भूमि में जन्म लेना। दूसरा सौभाग्य हमारा मानव शरीर को प्राप्त करना है। शास्त्रों में मानव शरीर को सबसे ऊपर बताया गया है। 84 लाख योनियों से निकल करके हमको ये शरीर प्राप्त होता है। लग 84 से उपजा असर न जल्दी जाएगा, धन्य है वर्धन पाया, सत्कर्मों से शुद्ध ही पाएगा, सत्कर्मों से शुद्ध ही पाएगा। ये अनमोल मानव जीवन हमको प्राप्त हुआ है। बड़े भाग्य मानुष्य पावा, सुदुर्लभ सब ग्रंथ गावा, साधन धाम मोक्ष कर द्वारा, पानर जय परलोक सवारा। जिसके माध्यम से व्यक्ति इस लोक को ही नहीं परलोक को भी संवार सकता है, वो मानव शरीर हमको मिला है। ये हमारा दूसरा सबसे बड़ा सौभाग्य। और तीसरा और सबसे बड़ा सौभाग्य हमारा इस बात में है कि हमको सनातन हिंदू धर्म में जन्म प्राप्त हुआ है, क्योंकि इस विश्व में सनातन हिंदू धर्म से बड़ा कोई धर्म नहीं है जिसमें त्याग, प्रेम, अहिंसा, सत्य, दूसरों की सेवा करने की ऐसी प्रेरणा मिलती है। और
मुझे इस पर एक दृष्टांत याद आता है, मैं आप लोगों के साथ में शेयर करना चाहूंगा, ध्यान से सुनिएगा। जब जगत गुरु आदि गुरु शंकराचार्य जी को आत्मज्ञान की प्राप्ति हो गई, आत्म साक्षात्कार हो गया, तो उन्होंने मन में विचार किया अब मैं इस शरीर को रखकर क्या करूंगा, क्यों मैं इस शरीर को नष्ट कर दूं। तो उन्होंने एक विशाल पर्वत की चोटी पर गमन किया और वहां से कूद करके वो अपने इस पांच भौतिक देह को नष्ट करने वाले थे। उसी समय वहां पर आकाशवाणी हो गई और आकाशवाणी में आदि गुरु शंकराचार्य जी को होश मिला। वो बोली, आकाशवाणी के माध्यम से भगवान ने हमसे बात की, कहा अरे मूर्ख तू ये क्या कर रहा है, क्या तुझे इसलिए मानव शरीर मिला था कि तू खुद का ही उल्लू सीधा करता चलता बना, केवल खुद का ही कल्याण करता चलता बना? नहीं मानव, नहीं, तुझे इसलिए शरीर नहीं मिला, तुझे इसलिए ये मानव शरीर प्राप्त हुआ था, तुझे इसलिए ये मानव जीवन मिला था ताकि तू उसके माध्यम से दूसरों की सेवा कर सके, दूसरों की सहायता कर सके और दूसरों का भी उद्धार कर सके, उनको भी इस भव सागर से पार कर सके। बस फिर क्या था, आदि गुरु शंकराचार्य जी की तो आंखें उसी समय उन्होंने अपनी उस कार्य को त्याग करके और मुड़ करके जन सेवा के कार्य को प्रारंभ किया और उन्होंने हम सभी हिंदुओं को इकट्ठा करने के लिए, एक करने के लिए, संगठित करने के लिए चारों धामों की स्थापना की, 12 ज्योतिर्लिंगों की स्थापना की, चारों कुंभों की स्थापना की और हमारे हिंदू धर्म को व्यवस्थित किया, संगठित किया। उन्होंने बोला आदि गुरु शंकराचार्य जी महाराज की। तो इस कथा से हमको प्रेरणा मिलती है कि हमारा धर्म कैसा है। परहित सरिस धर्म नहीं भाई, पर पीड़ा सम नहीं अधर्माई। अष्टादश पुराणेषु व्यासस्य वचनद्वयम् परोपकाराय पुण्याय पापाय तर्पणम्। 18 पुराण लिखने वाले व्यास जी महाराज ने अंत में 2 ही बात सार में कही, दूसरों को पीड़ा देने से बड़ा कोई पाप नहीं और दूसरों की सहायता करने से बड़ा कोई संसार में पुण्य नहीं। ये हमको हमारा धर्म है। लेकिन आज मुझे बड़े दुख के साथ ये कहना पड़ रहा है कि हम सब लोग सब उल्टा पुल्टा कर रहे हैं। क्या कर रहे हैं? हम लोग मन में कुछ सोचते हैं, वाणी से कुछ बोलते हैं, कर्मों से कुछ और ही कर रहे हैं। हमारा ये जीवन आजकल की भौतिक चमक दमक में ऐसा खोता चला जा रहा है और हम ऐसे गलत मार्ग पर चले जा रहे हैं जहां ना कोई नैतिकता है, ना मर्यादाएं हैं और जहां ना कोई हमारी हिंदू संस्कृति के संस्कार या सभ्यता है। आप विचार कीजिए, हम क्षय स्वार्थ के लिए ही अपने धर्म को पतन की मार्ग पर ले जाते हैं और जो कथाकथित हिंदू लोग भी इस गलत फहमी में जी रहे हैं, धर्मनिरपेक्षता की आड़ में, सहिष्णुता की आड़ में जी रहे हैं और कहा करते हैं कि हम लोगों का तो कोई कुछ, हिंदुओं का तो कोई कुछ नहीं बिगाड़ सकता, कभी कुछ गड़बड़ नहीं हो सकता, कोई बाल बात नहीं कर सकता। तो मैं उन लोगों से पूछना चाहता हूं, लेट्स टॉक अबाउट फैक्ट्स, कुछ तथ्यों के बारे में बात की जाए। अफगानिस्तान में आज से 100 साल पहले हिंदुओं का राज्य हुआ करता था, लेकिन आज वहां पर एक भी हिंदू नहीं बचा। और गौर से सुनिए, काबुल जहां के राजा भगवान श्री राम के पुत्र लवकुश को बनाया गया था, वहां पर आज एक भी हिंदू का मंदिर नहीं। फिर आप गांधार को देखो, गांधार कौन सी जगह है जहां की राजकुमारी गांधारी कभी हुआ करती थी, लेकिन उसका नाम बदलकर कंधार कर दिया गया और आज वहां पर भी हिंदू बचा। और आप देखिए, कंबोडिया के राजा सूर्यदेव बर्मन ने विश्व का सबसे बड़ा मंदिर बनवाया था, लेकिन आज वहां पर एक भी मंदिर या एक भी हिंदू नहीं बचा। क्या हो रहा है? ये वास्तविकता है। और अब हम अपने भारत में ही देखते हैं, बालादीप में आज से लगभग 20 वर्ष पूर्व 90% हिंदू हुआ करता था, लेकिन आज मात्र 10% होकर के रहे। कश्मीर, ये तो आप सभी सुनते ही हो, कश्मीर में आज से 30 वर्ष पूर्व
आज से 30 वर्ष पूर्व 7% हिंदू हुआ करता था, लेकिन आज केवल और केवल 5% हिंदू होकर के रह गए। और केरल में आज से 20 वर्ष पूर्व 7% हिंदू हुआ करता था, लेकिन आज बड़े दुख के साथ मुझे कहना पड़ता है मात्र 10% रह गया। सोचिए, विचार कीजिए। और हमारे नागालैंड, असम जैसे प्रांतों से तो हर दिन ही हिंदुओं को निकाला जा रहा है, और यहाँ पर वहां पर जो बचे हुए उनका धर्मांतरण कराया जा रहा है। मैं जब वहां पर कथा करने गया तो मैंने खुद अपनी आंखों से ये सब देखा, और वो मैं आपको बता रहा हूं क्या स्थिति। आज से कुछ वर्ष पूर्व फारसी लोग भी यही बात कहते थे कि हमारा कोई कुछ नहीं बिगाड़ सकता। ईरान, इराक जैसे देश उन्हीं के थे, लेकिन 300 वर्ष पूर्व, आज से 300 वर्ष पूर्व मुसलमानों ने उन पर ऐसा हमला किया कि उनका नाम निशान मिटा दिया। जो कुछ बच सके उनका धर्मांतरण करा लिया, और उस समय 21 फारसियों के परिवार किसी तरह बचकर नाव में बैठ करके हमारे गुजरात प्रांत में, गुजरात राज्य में आए। आज भी विश्व में केवल और केवल वही 21 परिवार बचे हुए, नहीं तो पूरे विश्व से उनका नाम निशान मिटा दिया। अब ये तो बाहर की बात चल रही है, आप हमारे देश में ही देखिए, हमारी अपनी गौ माता को किस तरह प्रताड़ना दी जा रही है, किस तरह काटा जा रहा है। एक समय था, प्यारी प्यारी माताओं, महानुभावों, सज्जनों, हिंदू, मेरे राम जी के संतानों, ये देश गौ माता के दूध से सिंचित हुआ करता, लेकिन आज मुझे कहते हुए बड़ा दुख हो रहा है, देश में इतनी बुरी विडंबना आ गई कि आज ये जो देश है ये गौ माता के खून से सिंचित होता है। प्रतिदिन 50 से 60 हजार गायों को, गौवंश को हम खो रहे हैं, उनको काटा जाता है। जिसमें कलकत्ता की एक बुचड़खाने में तो सूर्योदय से पहले ही 4000 गौवंश को काट दिया जाता है प्रतिदिन। मात्र 25% गोवंश इस वक्त हमारे पास बचा हुआ है, नहीं तो सबका अंत कर दिया है। सज्जनों, महानुभावों, मेरे देश की संतानों, आप विचार कीजिए ये सब क्या हो रहा है। एक बार बहुत पहले की बात है, सभी देवी देवताओं ने गौ माता से प्रार्थना की, गौ माता हम आपके शरीर में निवास करना चाहते हैं। तो गौ माता ने कहा ठीक है, आपको जहां जगह मिले आप कर सकती हैं। तो गौ माता का पूरा शरीर भर गया देवताओं से, केवल लक्ष्मी जी रह गई। तो लक्ष्मी जी ने पूछा मैं आपके शरीर में कहां निवास करूं गौ माता, मुझे तो कोई स्थान मिल ही नहीं रहा है। तो वहां पर गौ माता ने कहा लक्ष्मी जी, यदि आपको मेरे शरीर में कोई भी स्थान नहीं मिल रहा तो आप मेरे मलमूत्र में विराजमान हो जाइए। और गौ माता के मलमूत्र में लक्ष्मी जी विराजमान हो गए। देखिए, समय समय की बात है। आज जिस लक्ष्मी के पीछे सारा संसार पड़ा हुआ है, जिस लक्ष्मी को पाने के लिए भाई भाई दुश्मन हो जाते हैं, पिता पुत्र दुश्मन हो जाते हैं, मनुष्य अपने ईमान, धर्म, रिश्ते, नाते सब बेच देता है, वो लक्ष्मी जी तो गाय के गोबर में विराज। और जिस हराम की कमाई को, जिस काली कमाई को आप लक्ष्मी समझते हो ना, वो लक्ष्मी नहीं है, वो तो भैया माट अपनी माया है। माया, उसके चक्कर में मत पड़ जाना, नहीं तो आपको ऐसा नाच नचाएगी कि वो आपको कहीं का नहीं छोड़ेगी। मगर असली लक्ष्मी जी तो गाय के गोबर में विराजमान है। इसलिए मेरा आप सभी लोगों से हाथ जोड़कर ये निवेदन है कि आप समय रहते गाय को बचाएं, क्योंकि यदि गाय रहेगी तो हमारा देश रहेगा, हमारा देश रहेगा तो हमारा हिंदू धर्म रहेगा, और हमारा हिंदू धर्म रहेगा तो हम रहेंगे, हम रहेंगे, हम रहेंगे। इसलिए मैं तो कहता हूं, सोचिए समझिए, कुछ भी करने और कहने से पहले सोचिए समझिए, कुछ भी करने और कहने से पहले गाय की रक्षा कीजिए, उसे पूजने से पहले, उसे पूजने से पहले, पूजने से पहले। भगवान श्री कृष्ण को सबसे प्यारी कौन कौन सी 3 चीजें थी, क्या आप जानते हैं? गोपी, गाय और गीता। और गोपी, गाय और गीता की यदि हम सेवा कर लेते हैं तो भगवान तो अपने आप ही हमसे प्रसन्न हो जाएंगे। लेकिन आज मुझे बड़े दुख के साथ ये कहना पड़ रहा है कि हम सब बिल्कुल उल्टा कर रहे हैं। आज गोपी जलाई जा रही है, गाय कटाई जा रही है और गीता भुलाई जा रही है, और फिर चाहते हैं भगवान हमसे प्रसन्न हो जाए, हमको दर्शन दे दें। अरे भैया, ये गोपी, गाय और गीता तो भगवान श्री कृष्ण का ही स्वरूप है। यदि इनको प्रसन्न कर लोगे तो भगवान तो अपने आप ही प्रसन्न हो जाएंगे, आप ही प्रसन्न हो जाएंगे। गोपी भोग्या दधान्य,
गोपी वो ज्ञान न मानिए, गाय न मानिए ढोर, गीता ग्रंथ न मानिए, तीनों नंद किशोर, तीनों नंद किशोर, तीनों नंद किशोर। तो आज हमको हमारे कर्तव्य को पहचानने की आवश्यकता है। आज आप यदि ऐसी स्थिति नहीं चलती रही ना, तो हमारे हिंदू समाज पर बहुत बड़ा संकट आ सकता है। जैसे कि इस वक्त आप जानते हो विश्व में 80 देश ईसाइयों की और 56 देश मुसलमानों की, और हिंदुओं की मात्र 2 देश रह गए, एक तो नेपाल और एक भारत। लेकिन भारत भी पूर्णतया हिंदू देश है। और उसमें भी अब आप किसी हिंदू से जाके पूछोगे कि भाई तुम कौन जाते हो, तो कोई कहेगा मैं ब्राह्मण हूं, कोई कहेगा मैं राजपूत हूं, कोई कहेगा मैं जाट हूं, कोई कहेगा मैं ठाकुर हूं। सब अपने अपने अलग अलग बताए, कोई हिंदू नहीं कहते। और जब यही प्रश्न किसी मुसलमान या ईसाई से पूछा जाएगा तो दो टुक जवाब देगा, मैं मुसलमान हूं, मैं ईसाई हूं। तो हमको ये उनसे शिक्षा लेनी चाहिए, ये हमको उनसे प्रेरणा लेनी चाहिए। आज के बाद कोई नहीं पूछेगा कि तुम कौन हो, तो हम क्या कहेंगे, हम हिंदू हैं, हम हिंदू हैं। गर्व से कहो हम हिंदू हैं, गर्व से कहो वंदे मातरम, जय श्री राम, वंदे मातरम, जय श्री राम। आज हमारे संविधान में भी कई ऐसी विसंगतियां हैं जिनको हमें बदलवाना होगा। जैसे आप देखिए, एक व्यक्ति जो गौ माता का चारा खा गया, उसको कहां भेज दिया, जेल भेज दिया। अच्छी बात है, भेजना ही चाहिए। लेकिन जो गाय कोई खा गया उसको कहां भेजा, हज की यात्रा। बोलो, ये तो मेरे समझ में नहीं आता। फिर से मैं कहता हूं, जिसने गाय का चारा खा लिया उसको कहां भेज दिया, जेल। और जिसने गाय को नहीं छोड़ा, गाय को ही खा गया, वो उसको कहां, हज की यात्रा। पाकिस्तानी कोर्ट का बयान मैं आपको बता रहा हूं, कुरान और हदीस के हिसाब से जो अपनी खून पसीने की कमाई से हज करता है, केवल वही हज कर सकता है। सरकार के द्वारा, सब्सिडी के द्वारा जो भी व्यक्ति हज करेगा वो हरामी होगा। ये बात कौन कह रहा है, कुरान और हदीस कह रही है। और जब से भारत आजाद हुआ है तब से 70 सालों से उन मुसलमानों को उनकी कुरान आदि के अनुसार भी क्या होता है, वो हरामी बनते चले जा रहे हैं। 70 सालों से उनको सब्सिडी दी जा रही है। लेकिन मैं इस बात के लिए भारत सरकार का, जो भी वर्तमान सरकार है, मोदी सरकार, उसकी सराहना भी करूंगा कि उन्होंने वो सब्सिडी बंद करा। और ये परिवर्तन, कई परिवर्तनों की उम्मीद हमारे बीच चल रही है। अच्छा, प्यारी प्यारी माताओं, सज्जनों, महानुभावों, आज आप लोगों के बीच में एक और प्रश्न में, एक और बात मैं रखना चाहूंगा। आप देखिए, इस्राइल में एक पत्रकार ने मोहम्मद का चित्र कार्टून में बना करके पेश किया, कार्टून में बताया था। तो क्या किया गया था आप जानते हो उसके साथ, वहां के मुसलमानों ने उस पत्रकार समूह के साथ में, प्रेस के साथ में उसको बम से उड़ा दिया। और हम क्या करते हैं, हमारे भारत में आकर के जब कोई मुसलमान हमारे देवी देवताओं का अपमान करता है तो हम क्या करते हैं पता है आपको, बदले में उसको 700 करोड़ का इनाम दे दिया करते हैं। 2014 में पी के नाम की पिक्चर आई थी, शायद कई लोगों ने देखी हो। उसमें हमारे भगवानों का अपमान किया गया था और बदले में हमने उसको इतना देखा कि उसको उस वक्त की तत्कालीन सबसे ज्यादा कमाने वाली पिक्चर बना दिया। और उत्तर प्रदेश और बिहार की सरकार ने तो एक कदम और आगे बढ़ के उसको टैक्स फ्री कर दिया। तो ये क्या कर रहे हैं, हमको विचार करना चाहिए। आप कुछ सोचिए, कुछ विचार कीजिए। आज हम सभी लोगों के लिए कितने सौभाग्य का दिन है, कितना महापर्व हमारे बीच उपस्थित हुआ है। और मैं तो कहूंगा कि हमारा ये जो समय चल रहा है, ये राम मंदिर जो एक एक हिंदू की लगन, आस्था, श्रद्धा जिससे जुड़ी हुई है, उसके लिए भी बहुत ही अनुकूल समय आ गया है। और आपको एक बहुत सुंदर खुशखबरी में सुनाने जा रहा हूं, बहुत ही जल्दी हमारे राम जी का भव्य मंदिर निर्माण होने वाला है अयोध्या में। राम लला सरकार की जय हो।
और आइए, जब बात चली गई है तो हम सभी लोग भी 2 मिनट कुछ पंक्तियों के माध्यम से अपने आवाहन को अयोध्या के आवाहन के साथ सम्मिलित करके समाभूत कर करके और अपनी वाणी को भी उसी तरंग में जोड़ लें। आप भी मेरे साथ में आपकी तालियों की सहयोग, आपकी तालियों की गड़गड़ाहट चाहूंगा। आप सभी मेरे साथ में गाते चलिए। हिंदू है तो हिंदुओं की आन मत जाने दे, हिंदू है तो हिंदुओं की आन मत जाने दे, हिंदू है तो हिंदुओं की आन मत जाने दे, हिंदू है तो हिंदुओं की आवाज नहीं आ रही, जाने दे, राम लला पे कोई आँच मत आने दे, राम लला पे कोई आँच मत आने दे। मैं अपनी आंखों से जाकर के देख करके आया हूँ हमारे राम जी की अभी इस वक्त क्या स्थिति है। एक 10 बाई 20 के फटी हुई चादर में टेंट में राम जी हमारे बैठे हुए, 6-6 महीने तक आप चादर फट जाती है, कोई देखने वाला नहीं, इतनी बड़ी स्थिति आप विचार कीजिए। इसलिए हिंदू है तो हिंदुओं की आन मत जाने दे, हिंदू है तो हिंदुओं की आन मत जाने होगा, राम लला पे कोई आँच मत आने दे, राम लला पे कोई आँच मत आने दे, कायर विरोधियों को शोर मचाने दे, जय श्री राम, कायर विरोधियों को शोर मचाने दे, लक्ष्य पे रख तू ध्यान, अयोध्या करती है आह्वान, ठाट से कर मंदिर निर्माण, अयोध्या करती है आह्वान, ठाट से कर मंदिर निर्माण, शिला की जगह लगा दे प्राण, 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 बिठा दे महाराम भगवान, अयोध्या करती है आह्वान, ठाट से कर मंदिर निर्माण, जिस दिन राम का भवन बन जाएगा, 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 राम का भवन बन जाएगा, उस दिन भारत में राम राज्य आएगा, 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 राम भक्तों पर मुस्काएगा, जय श्री राम, राम भक्तों पर मुस्काएगा, खिलती कमल समान, अयोध्या करती है आह्वान, ठाट से कर मंदिर निर्माण, अयोध्या करती है आह्वान, ठाट से कर मंदिर निर्माण, ठाट से कर मंदिर निर्माण, ठाट से कर मंदिर, बोलो राम लला सरकार की। और जैसा कि आप सभी जानते हैं कि आज हमारा नववर्ष है, तो इस नववर्ष के उपलक्ष्य में मैं आप लोगों को कुछ कहना भी चाहूंगा कि आप चाहें तो किस प्रकार से इस नववर्ष को अभूतपूर्व आप अपने लिए बना सकते हैं, किस प्रकार इसको मना सकते हैं और प्रसन्नता उल्लास के साथ में। जैसे कि आप चाहें तो जैसे अब संध्या की बेला निकट है और अपने अपने घर जाकर के आप अपने ठाकुर जी के, जिनके घर में मैंने देखा वैसे तो कि बहुत सारे हिंदू घरों में अनेक मकानों के ऊपर क्या लगा हुआ है, बहुत सुंदर भगवा ध्वज लहरा रहा है। देख कर ही मेरा दिल खुश हो गया, मुझे लगा वास्तव में कि भाई हम हिंदुस्तान के अंदर हैं, लगना भी तो चाहिए भारत माता की। तो देखिए हम लोग ऐसा ही अपने घर पर हिंदू का एक भगवा ध्वजा लहरा सकते हैं। हम सभी चाहें तो आज के दिन से कोई अनुष्ठान, कोई अन्य किसी भी प्रकार का हम कोई पूजन पाठ प्रारंभ कर सकते हैं। आप चाहो तो व्रत रख सकते हो। मैं जानता हूँ बहुत सी माताओं ने तो पूरे 8 दिनों के लिए व्रत रखा है, तो आप इस माध्यम से कर सकते हैं। दूसरी बात, आप चाहो तो नए नए वस्त्र पहन सकते हो। आप चाहो तो दूसरे लोगों को हमारी हिंदू धर्म की परंपरा, हमारे नववर्ष के महत्व के बारे में बता सकते हैं। और आपको एक और प्रसन्नता की बात बताऊं कि हमारा नववर्ष जो है, ये जो गुड़ी पड़वा का दिन है, आप इसे कोई छोटा मोटा दिन मत मानना। ये किसी मानव की उपासना का मात्र दिन नहीं है, बल्कि ये तो सच्चिदानंद स्वरूप परमात्मा, सर्वेश्वर, अखिलेश्वर, जगदीश्वर, परात्पर ब्रह्म भगवान श्री राम की उपासना का दिन है। भगवान श्री राम भी इसी में उपासना करते हैं।
आपने सुना होगा नवदुर्गा में ही राम जी ने दुर्गा मैया की शक्ति की उपासना की और फिर इसके बाद ही उन्होंने रावण पर विजय प्राप्त किया। तो ये तो भगवान की भी उपासना करने का दिन है, पर आप लोगों के लिए तो कितना प्रसन्नता का दिन है। तो मैं चाहूंगा कि ये जो मैंने जानकारी प्राप्त की कि पहली बार हमारे आरएसएस के भाइयों ने सबने समस्त देश प्रेमियों ने मिलकर के पहली बार ही नववर्ष के उपलक्ष्य में इतना बड़ा आयोजन यहाँ पर रखा है, तो मुझे बहुत प्रसन्नता हुई कि इस आपसे पहले आयोजन में ही मुझको उपस्थित होने का, आप लोगों से अपनी कुछ भावना व्यक्त करने का मौका मिला। और मैं ये आपसे आशा भी करता हूँ कि जिस प्रकार आप लोगों ने जो कलश यात्रा में जो उत्साह, जो उमंग आप लोगों ने दिखाया है, आप लोगों ने शोभा यात्रा में जो उमंग दिखाया है, जो जोश दिखाया है, वो कभी कम ना होने पाए, बढ़ता ही चला जाए और वो पूरे भारत में हिंदुओं की एकता का एक बहुत बड़ा प्रेरणा स्रोत बन जाए। और अंत में अपनी वाणी को विराम देने से पहले आप सभी लोगों के बीच में इन पंक्तियों को दोहराना चाहूंगा। पुनः आप लोगों की तालियों की मैं सहायता चाहूंगा। 2 मिनट और हाथ उठा करके मेरे साथ में तालियों का सहयोग देते हुए कहेंगे। मैंने आपका ज्यादा समय तो नहीं लिया ना, बस आपकी 2 मिनट और मैं चाहता हूं, बस दोनों हाथ उठा करके। देश की समृद्धि सुख शांति के लिए, देश की समृद्धि सुख शांति के लिए, कटकन भावना की क्रांति के लिए, कटकन भावना की क्रांति के लिए, परिदृश्य देख के तैयार कर ले, परिदृश्य देख के तैयार कर ले, आने वाली किसी नई क्रांति के लिए, आने वाली किसी नई क्रांति के लिए, पैदा हर श्वास में लगन कर ले, शीतल कलेज की अगन कर ले, माँ के लिए जीवन हवन कर ले, माँ के लिए जीवन हवन कर ले, जन्नत से बढ़ के वतन कर ले, जन्नत से बढ़ के वतन कर ले। और सभी गाएंगे जय हिंद वंदे मातरम, जय हिंद वंदे मातरम। कभी कभी ऐसा भी भजन कर ले, कभी कभी ऐसा भी भजन कर ले, कभी कभी ऐसा भी भजन कर ले, कभी कभी ऐसा भी भजन कर ले। हंसते हंसते फांसी चढ़ गए, अपनी जान गंवा दी, और हमें बदले में दे दी ये पावन आजादी। मंगल का जिंदा आज स्वाभिमान है, जर्रा जर्रा इंकलाब विद्यमान है, मंगल का जिंदा आज स्वाभिमान है, जर्रा जर्रा इंकलाब विद्यमान है। शिखर सुबह से अस्फाक की कसम, हर देशभक्त में बड़ा गुमान है, जिंदा है सवर करे अंडमान में, कीर्ति की पताका बोले सारा, उनके ही बलिदान का है परिणाम, उनके ही बलिदान का है परिणाम। खुशियां ही खुशियां हैं हिंदुस्तान।